चलिए दोस्तों, आज मैं खिलाती हूँ आपको कटहल की कोफ्ते। और कटहल देखकर कहीं ना कहीं हम लोग बहुत डर जाते हैं, तो आज मैं बताऊँगी एकदम सरल सी टिप्स। और कटहल को हाथ में जो मस्टर्ड ऑयल होते हैं, कड़वा तेल होते हैं, उसको लगाकर काट लें और काट कर इसको एक सीटी लगा दें। और सबसे सरल उपाय, इसमें कोई चिपचिपाहट, कोई हाथ में जो उसका ये जो रस लगता है उससे छुटकारा पाएँ। और हो गई ना, कटहल को हम लोग देख के तो यूं ही डर जाते हैं। और एक टिप्स और भी है, कटहल को अगर लाना चाहते हैं अच्छा सी स्वाद और अच्छी सी फ्लेवर, तो इसमें खड़े गरम मसाला डाल दें, नमक डाल दें, हल्दी डाल दें और स्वाद के लिए बेफिक्र रहें। इतने अच्छे स्वाद आएंगे कि आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और ये रही, अब मैंने इसको छील लिया है और इसको बहुत ही आराम से चाकू की सहायता से छीला जा सकता है, कोई टेंशन नहीं। और आप बिरयानी बनाएं, कोफ्ते बनाएं, सब्जी बनाएं, कटहल को उबालना बहुत ही ज़रूरी है और इससे हमारे जो कड़वापन होते हैं वो निकल जाते हैं। और कटहल में मिलाएंगे हरी मिर्ची, प्याज मैंने कट कर लिया है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या। और उसको मैश करने के लिए मुझे जो मैश करने वाला था वो मिल नहीं रहा था, तो मैंने एक गिलास देखा, उसी की सहायता से मैंने मैश कर दिया, क्योंकि पता नहीं कहाँ रखा गया है। और इसके चलते मैंने इसको ऐसे ही मैश कर लिया। प्याज कट गए हैं, ये है, आप इसको ऐसे ऐसे कर देंगे। और थोड़ा सा और प्याज पड़ेगा ना। अबे मसाला चम्मच मीठा रखा जाता है। कितना और डाला है? थोड़ा सा और पड़ेगा, थोड़ा सा नमक और चाहिए। और ये रही बेसन। जो कोफ्ता का मेन इंग्रेडिएंट्स है ये, इसके बिना नहीं बन सकते हैं। हाँ, ये बात तो है, इसके बिना नहीं बन सकते हैं। और आप लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इसके बिना नहीं बन सकते हैं? बैंड करने के लिए बेसन डालना पड़ता है, बैंड नहीं हो रहा है उसमें थोड़ा सा और बेसन करेगा। गोल करके देखिए। और बेसन और इसको नमक टेस्ट करके पहले देखिए। और कटहल का जो सब्जी है या कोफ्ते हैं, जो भी बने कटहल का, इतना मज़ा आता है खाने में कि क्या मैं बताऊं। और ये मैंने रिफाइंड डाल दिया है और इसको मैंने वह सभी गोलियों को मैं इसमें तल दूंगी। और बहुत मज़ा आता है कटहल की सब्ज़ी खाने में, कोफ्ते खाने में, क्योंकि प्याज आता है बीच में, फिर कटहल आती है, फिर प्याज आता है और फिर सारे मसाले आते हैं, खड़े मसाले और गरम मसाले। तो वाह, मज़ा आ गया। जो खाने बनाने में जो इमेजिन करने का जो मज़ा है ना, वो क्या मैं बताऊं। और ये रही सारी गोलियों को मैंने तैयार कर लिया है और इसको मैं तल लूँगी। और इसको जब भी तलें तो थोड़ी तेज़ आंच में डालें और फिर उसको थोड़ी देर बाद इसको कम कर दें, क्योंकि अंदर से पकने के लिए उसको चाहिए कि थोड़ी टाइम। और सभी गोलियां तल गई हैं और बहुत ही क्रंची है, इसको ऐसे भी खा सकते हैं। और मैं इसको लंबे लंबे जो आकार थे उसमें रखने वाली थी। और आइए अब चलिए, गरम मसाला तैयार है। ये है तेज़पत्ता, लाल मिर्च और दालचीनी, थोड़े से जीरे। और इसको एक तरफ मैं सीटी भी लगा रही हूँ और एक तरफ मैं थोड़ी जो ग्रेवी की तैयार करनी है उसको मैं फ़ौरन मैंने डाल दिया है। और इसको पटपटाने देंगे। पटपटाती है तो सौंधापन आता है, जब आवाज़ आएगी। और इस तरह के खाने बनाने के लिए आपको चारों तरफ से जल्दी जल्दी तैयारियां रखनी पड़ेगी। इसमें ग्रेवी भी बनाने पड़ते हैं, मसाले डालने के लिए भी बनाने पड़ते हैं, इसका रस बनाना पड़ता है। तो ये ग्रेवी थोड़ी तैयार हो गई है और इसमें मैंने सभी मसाले डाल लिए हैं। मैंने एक साइड से चूल्हे पे चढ़ाए हुए थे, तो मैं इंडक्शन भी जलाई हूँ, गैस भी जलाई हूँ, सारे मैंने चारों तरफ से मैं घूम रही हूँ। और इसको मैं अब दो ऐसे ही खाऊंगी, क्योंकि देखकर मुझे बहुत ही लालच आ रही है क्रंची क्रंची बॉल्स देखकर।
और इसमें सारे मसाले पड़ चुके हैं, तो ये बहुत ही टेस्टी है। और रस भी तैयार हो गई है, तो मैंने ये इसको डुबो दिया और डुबो डुबो के इसकी रस की जो ओहो, इसको चावल के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, जिसके साथ खाएं बहुत मज़ा आएगा। 5 मिनट बस। और ये रही मलाई और गर्मा गर्म कोफ्ते की सब्जी, और एकदम सिज गई है, पक गई है। कटहल की जो कोफ्ते हैं बहुत ही अच्छी फ्लेवर है। और खा के मैं दिखाती हूँ कि कैसा इसका टेस्ट है। ज़रूर बनाइए। और सब्जी से अच्छी लगती है, सब्जी भी अच्छी लगती है, लेकिन इसकी कोफ्ते की बात ही अलग है, बहुत अच्छा है। मैं तो चली